दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में जो बेल आइकन आता है उसे भी प्रेस कर दीजिए जिससे मेरे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। हेलो फ्रेंड, तो फ्रेंड देखिए हमारे पास ये Mi Max का फ़ोन है। तो सबसे पहले इस ग्लास जो है हम चेंज करेंगे। तो सबसे पहले मैं ग्लास को यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। तो ये ग्लास जो है क्रैक हो गया है। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक आप देखते रहे। तो वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो मैंने ये ग्लास जो है फ्लिपकार्ट से इसको मंगा लिया है। तो इसको मैं निकाल लेता हूँ यहाँ पे। तो सबसे पहले आपको जो काम करना है फ़ोन को अच्छी तरह से क्लीन करना है। तो मैं यहाँ पे फ़ोन को क्लीन कर लेता हूँ। तो थोड़ा सा मैं स्पीड बढ़ा देता हूँ यहाँ पे, तो आपका टाइम जो है थोड़ा सा सेव हो जाएगा। तो आप अच्छी तरह से इसको क्लीन करना है, ठीक है फ्रेंड। तो अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आपके मन में किस सवाल है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है फ्रेंड। तो आप सबसे पहले इसको आराम से अच्छे तरीके से इसको क्लीन कर लेना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप जो करना है, यहाँ से इसको ग्लास को यहाँ पे निकाल लेना है, ठीक है फ्रेंड। उसके बाद आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे देखिए Mi Max लिखा है। तो यहाँ पे ये जो ग्लास है क्रैक है। तो ये नया वाला ग्लास यहाँ से मैंने इसको निकाल लिया। तो सबसे पहले आप यहाँ पे इसको देख लीजिए ठीक ठाक से, ठीक है फ्रेंड। तो मैंने यहाँ पे इसको देख लिया, सेमी ग्लास है। कभी कभार गलत ग्लास जो है आ जाता है, तो यहाँ पे सेमी ग्लास है। तो मैं इसको सबसे पहले ये जो स्टिकर आपको दिया गया है तो इसको आपको रिमूव करना है। तो यहाँ पे देखिए इस स्टिकर को, यहाँ पे ये जो स्टिकर है इसको रिमूव करना है। तो ये देखिए ये इधर से इसको यहाँ से इसको रिमूव कर लीजिए। उसके बाद आराम से यहाँ पे आपको फ़ोन के साथ मैचिंग करके बस यहाँ पे बिठाना है, ठीक है फ्रेंड। तो मैं सबसे पहले इसको आराम से यहाँ पे देखिए, मैं यहाँ पे आराम से यहाँ पे रखना है सेम तरीक़े से। तो आप यहाँ पे एडजस्टमेंट करना है आपको, ठीक है। तो आप देख लेना है आपको यहाँ पे, तो सेम ही है, सब कुछ सही है। उसके बाद आपको फाइनली क्या करना है, ठीक है, आराम से इसको जो है अच्छी तरीके से बिठा लेना है, ठीक है। उसके बाद आप जो है यहाँ पे देख पा रहे हैं हमारा ग्लास जो है पूरी तरह से बैठ गया है यहाँ पे। तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। तो इस तरह से जो आप ग्लास रिप्लेसमेंट कर सकते हैं। तो उम्मीद कर रहा हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए। साथ में जो बेल आइकन आता है उसे भी प्रेस कर दीजिए जिससे मेरे लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे।